हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ अच्छे ही होंगे। आज की इस वीडियो में दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास एक कीपैड का जो कि है सैमसंग का सेट है और इसका जो मॉडल नंबर है दोस्तों वे आपको मैं यहाँ दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हैं मॉडल नंबर है 310E और इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों वे सबसे पहले आपको दिखा देना चाहूँगा। उसके बाद जो प्रॉब्लम है वे कहाँ से आए हैं वो भी आपको दिखा देंगे। तो चलिए दोस्तों मैं जो कि इसको बॉडी में लगा देता हूँ और बॉडी में लगाने के बाद जो कि दोस्तों बैटरी को लगा देता हूँ और फिर जो कि दोस्तों फ़ोन को ऑन करके आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम अभी आ रहा है। तो दोस्तों ये जो सेट है जब दिया था कस्टमर ने तब इसमें नेटवर्क का प्रॉब्लम था, लेकिन दोस्तों अभी क्या हो रहा है कि वाइट एलसीडी आ रहा है, कई बार एलसीडी आ जा रहा है। आपको शायद एक साउंड सुनाई देगा दोस्तों जो एफएम जैसा है। तो एफएम का ही जो कि दोस्तों साउंड आ रहा है अपने आप ऑटोमेटिकली। कोई सा भी कीपैड प्रेस करें दोस्तों तो भी जो कि है आपका जो एफएम जैसा साउंड है दोस्तों वे ऑन हो जाते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार का अगर आपके पास हो जाते हैं प्रॉब्लम तो इसको जो कि दोस्तों सॉल्व आपके पास अगर स्टेंसिल है दोस्तों तो आप इसको बहुत आसानी से जो कि है सॉल्व कर पाएंगे। कि प्रॉब्लम कहाँ से आया दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देना चाहूँगा। तो ये जो कि है दोस्तों आपको शायद पता होगा कि नेटवर्क के जो प्रॉब्लम आते हैं सैमसंग के सेट में, तो हम लोग लगभग 80% फ़ोनों में जो कि है दोस्तों ये जो क्रिस्टल आपको दिखाई दे रहा है यहाँ सीपीयू के बगल में ही क्रिस्टल को हम लोग चेंज करते हैं तो इसमें प्रॉब्लम लगभग सॉल्व हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों हम लोग एक गलती कर देते हैं कि यहाँ पर जो सीपीयू लगा हुआ दोस्तों वो पेस्टेड रहते हैं और उसमें जो कि दोस्तों हम लोग हीटिंग का जो कि दोस्तों एक टेप लगा देना चाहिए ताकि दोस्तों इसमें किसी प्रकार का हीट ना लगे। लेकिन दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि जल्दबाजी में इसमें किसी प्रकार का टेप नहीं लगाते हैं जिसके कारण ये प्रॉब्लम आया है। सीपीयू में शायद हीट लग गया होगा दोस्तों और हम जो कि दोस्तों समझे थे पहले कि शायद एलसीडी में कुछ गड़बड़ी हो गया तो एलसीडी को भी रिप्लेस किए दोस्तों, फिर भी सेम प्रॉब्लम है, कोई हल नहीं है। दोस्तों अभी जो कि है इसमें कुछ नहीं हो सकता है। इसका जो सीपीयू है इसको निकाल करके रिवॉल्व करना होगा तभी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपके पास इस प्रकार का फ़ोन आते हैं और आप अगर क्रिस्टल को चेंज करते हैं तो सबसे पहले जो कि दोस्तों आपको सीपीयू को, अगर आपके पास टेप नहीं है तो आप किसी और फ़ोन का जो आपका टीना आते हैं दोस्तों उसका आईसी का जो मतलब वाटर प्रोटेक्शन के लिए उसको ही उसके ऊपर दे करके आपको उसको निकालना दोस्तों, नहीं तो फिर से आपको जो कि है इस प्रॉब्लम का सामना करना होगा। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग और इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।